हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में अपन अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Redmi 11 प्राइम की। तो दोस्तों कुछ ऐसा बॉक्स मिलता है अपन को देखने के लिए, पीछे से कुछ ऐसा दिखता है। रैप खोलते हैं अपन इसकी, फिर देखते हैं कैसा है अपना बॉक्स अंदर से। तो दोस्तों बॉक्स को खोलते हैं अपन को, कुछ ऐसा एक पतला सा बॉक्स मिलता है। यहाँ मिलती है सिम इजेक्टर टूल एंड यूजर मैनुअल, जिसको कोई भी नहीं पढ़ता है। साथ में अपन को मोबाइल केस भी मिल जाता है। नीचे देखते हैं तो अपना मोबाइल फ़ोन रखा हुआ मिलता है, जो कि एक रैप के अंदर है। तो इस रैप से मोबाइल को बाहर निकालते हैं, कुछ ऐसा दिख रहा है जैसा कि आप देख सकते हो। टाइप सी केबल मिल जाती है, 22 वोल्ट का फास्ट चार्जर है, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो बॉक्स के अंदर कुछ ये चीज़ें मिलती है। तो दोस्तों कुछ ऐसी वीडियो थी आज की। आई होप आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आप चैनल पे नए, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी दबा लेना। उससे मेरी आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, क्योंकि ऐसी मोबाइल रिलेटेड वीडियो चैनल पर मिलती रहती है। सो बाय।